हाँ, तो अभी हम लोग कहाँ पे वेट कर रहे हैं भाई? कौन सा जगह ये? अभी हम लोग हैं माल बाजार में, केलटेक्स मोड़। अच्छा, और कौन आ रहा है हमें लेने के लिए? अभी हमारे बीच आ गए अविनाश कुमार ठाकुर। अच्छा, और ये आ गए हमारे अविनाश ठाकुर। तू बैठेगा उसमें?
boss, baby. हमने का दुआ अनोखा है भाई, प्यार में मिलेगा धोखा है भाई। बारिश का समय में नदी तो भरेला, ठंडा महीना में सूखा है भाई। गाँव में जा पहाड़े भाई, खराब में जा काला है भाई। दौड़ा है भाई, मिठाई का बगान मिलेला, छोटा से बड़का दुकान मिलेला, जे भी तक दान मिलेला। के सामने भूटान है भाई, सिक्किम के पहाड़ में बर्फ है भाई। हमने